वज़ीर आज़म सैलाब से होने वाली तबाहकारियों का जायजा लेने गिलगित पहुंच गए। तर्जुमान जेबी हुकूमत फैजुल अफराक ने बताया है कि गिलगित पहुंचने पर वज़ीर आला गुलबर्ग खान और गवर्नर जेबी सैयद मेहदी शाह ने इनका इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म के हमरा वफाकी वज़ीर बराए मौसमियाती तब्दीली मुसद्दिक मलिक और दीगर भी गिलगित बल्तिस्तान पहुंचे हैं। फैजुल अफराक ने बताया है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ गवर्नर और वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान से मुलाकातें करेंगे, जबकि मुतल्लिका इदारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सैलाब से तबाही पर ब्रीफिंग देंगे। तर्जुमान जेबी हुकूमत का कहना है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सैलाब में जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन में इमदादी चेक्स तकसीम करेंगे। याद रहे कि हालिया मानसून बारिशों ने गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद तबाही मचाई है और बारिशों के बायस बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान हुआ। जिला दियामीर, गिलगित और गजर में रेलों और लैंडस्लाइडिंग से बड़े पैमाने पर नुकसानात हुए। 21 जुलाई को शाहरा बाबूसर पर रेला कई सियाहों को बहा ले गया था। अब तक 10 से ज़ायद अफराद लापता हैं, जिनकी तलाश का काम जारी है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान नए दौर में दाखिल। आलमी सतह पर शानदार खराज तहसीन। बरतानवी जरीदे द इकॉनमिस्ट में शाया होने वाले मज़मून में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खराज तहसीन पेश करते हुए इनकी पाक अमरीकी ताल्लुकात की कोशिशों को सराहा गया। द इकॉनमिस्ट में शाया मज़मून के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अमरीकी ताल्लुकात को नई जहत दे रहे हैं। 18 जून को ट्रंप से व्हाइट हाउस में इनकी निजी मुलाकात खित्ते में सफारती तब्दीली का आगाज थी। वाजिया रहे कि हालिया दिनों में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत को मुद्दा मुआशियत करार देकर 25% टैरिफ आयद किया है। द इकॉनमिस्ट के मुताबिक अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान से तजारती मुआहदे का ऐलान करते हुए सिर्फ 19% टैरिफ आयद किया। अमेरिका पाकिस्तान से तजारत, असला और इंसदाद दहशतगर्दी ताउन की बहाली पर काम कर रहा है। ये जनूबी एशिया, चीन और मशरिक वस्ता में अमरीकी पॉलिसी में बड़ी तब्दीली का इशारा है। द इकॉनमिस्ट में शाया मज़मून के मुताबिक अमरीकी इक़्तिदार ने पाकिस्तान की दाइश के खिलाफ कार्रवाइयों का एतराफ़ किया। अमेरिका पाकिस्तान को बख्तरबंद गाड़ियां, नाइट विजन आलात देने पर गौर कर रहा है। अमरीकी पॉलिसी साज भारत के तकरीबी सरगर्मियों का जायजा ले रहे हैं। दोबारा हज और उम्र की बलाई हद की पाबंदी खत्म। हज वाजिबात की वसूली का आगाज आज से होगा। वजारत मज़हबी अमूर के मुताबिक ख्वाहिशमंद अफराद नामजद बैंकों और ऑनलाइन पोर्टल के जरिए हज दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं। पहले आए पहले पाए की बुनियाद पर रजिस्टर अफराद से पहली किस्त आज से 9 अगस्त वसूल की जाएगी। नशिस्तें दस्तियाब होने पर 11 से 16 अगस्त नए आज़मीन हज भी अप्लाई कर सकेंगे, जबकि नशिस्तें मुकम्मल होते ही हज वाजिबात की वसूली रोक दी जाएगी। वजारत मज़हबी अमूर के मुताबिक हज पैकेज 2026 11.5 से 12.5 लाख के दरमियान होगा। दूसरी जानिब दूसरी किस्त 1 नवंबर से वसूल की जाएगी। दोबारा हज करने और उम्र की बलाई हद की पाबंदी खत्म कर दी गई है। तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में एहतजाज और जलसा मंसूख कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में मेले ठेले जैसे एहतजाज के सिवा किसी जगह शोर शराबे का इम्कान नहीं है, क्योंकि PTI ने अगस्त के हवाले से अपनी हिकमत अमली तब्दील कर ली है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 5 अगस्त के एहतजाज में उम्मीदें ख़त्म होने के बाद 14 अगस्त तक तोसीक की बात की जा रही है। PTI की तहरीक का असल मकसद बानी तहरीक की रिहाई है। इसका नाम नहाद बहाली जमहूरियत से कोई लेना देना नहीं है। कौमी असम्बली से कायद हिज़्ब इख्तिलाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का चेयरमैन पार्लिमानी पार्टी के सरबरा और कई सरकर्दा अरकान को पुलिस ढूंढ रही है। वो पार्लियामेंट के करीब फटकने की जुर्रत नहीं कर पाएंगे। तहरीक इंसाफ की जानिब से हंगामे, एहतजाज और मुज़ाहमत के बुलंद बांग नारों के दरमियान कौमी असम्बली का इजलास पार्लियामेंट हाउस में शुरू होगा, तो इस अमर का इम्कान है कि पहले दिन की कार्रवाई में कोई शोर शराबा नहीं होगा। ये कौमी असम्बली का 18वां इजलास है, जिसके इफ्तिताही दिन के लिए कौमी असम्बली के सेक्रेटरी जनरल सैयद ताहिर हुसैन ने 32 निकात पर मुश्तमिल तफसीली एजेंडा जारी कर दिया। आज से 7 अगस्त के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मूसलाधार बारिश का इम्कान। कराची, आज से 7 अगस्त के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश का इम्कान है। इतवार की रात इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश हुई, जिससे मौसम खुशगवार हो गया। कराची में भी रात कहीं हल्की बारिश तो कहीं बूंदाबांदी हुई। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज से 7 अगस्त के दौरान इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के बास मुकामात पर मूसलाधार बारिश हो सकती है। 6 अगस्त को बलूचिस्तान में
तेज बारिशें मुतवक्के हैं। इसके अलावा सिंध के साहली इलाकों में मतलब जुज़वी आबर आलूद रहने के अलावा हल्की बारिश या बूंदाबांदी का इम्कान है। दूसरी जानिब रावल डैम के स्पेलवेज खोल दिए गए। दरियाए सिंध में कालाबाग, तोनसा, गुड्डू और सखर बैराज पर बदस्तूर निचले दर्जे का सैलाब बरकरार है। साहबजादा फरहान के 74 रन। पाकिस्तान ने तीसरे T20 में वेस्ट इंडीज को शिकस्त देकर सीरीज अपने नाम कर ली। अमरीकी रियासत फ्लोरिडा के शहर लाउडरहिल में खेले गए मैच में पाकिस्तान के कप्तान सलमान अली आगा ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया। मुकर्रर 20 ओवर्स में कौमी टीम ने 4 विकेटों के नुकसान पर 189 रन बनाए। 190 रन की हदफ के ताकोब में वेस्ट इंडीज टीम 6 विकेटों के नुकसान पर 176 रन बना सकी। तीसरे और आखिरी T20 के लिए पाकिस्तान टीम में 2 तब्दीलियां की गई। कौमी टीम में शाहीन अफरीदी की जगह हारिस रऊफ और फखर जमान की जगह खुशदिल शाह को प्लेइंग 11 में शामिल किया गया। पाकिस्तान ने साइम अयूब और साहबजादा फरहान की शानदार निसफ सेंचुरियों की बदौलत मुकर्रर 20 ओवर्स में 4 विकेटों के नुकसान पर 189 रन बनाए।